हेलो फ्रेंड, हमारे यूट्यूब चैनल स्मार्ट खान टेक में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे सैमसंग जे7 का चार्जिंग जैक किस तरह से चेंज किया जाता है, इसे किस तरह से ओपन किया जाता है, इसे किस तरह से चेंज करना चाहिए। अपने घर पर आप इसे बिना किसी मैकेनिक को दिखाए आप इसे अपने घर पर ही मोबाइल का जैक चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले आपको मोबाइल के पेज खोलने होंगे। स्क्रू ड्राइवर से सारे के सारे पेज खोलने होते हैं। दोस्तों, अब आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। और भी हेल्पफुल नई से नई वीडियो लाते रहते हैं। यहाँ से हमें नाखून की हेल्प से यहाँ से हमें साइड से इसका बैक पैनल ओपन करना होता है। यहाँ से बहुत इसे केयरफुली हमें यहाँ से ओपन करना होता है, क्योंकि ये यहाँ टच होती है ना, फोल्डर फोल्डर चटकने के थोड़े बहुत चांसेस रहते हैं यहाँ से, तो हमें बहुत सावधानी से इसे खोलना होता है। यहाँ इसका ये चिमटी से ही हटा देना है हमें। यहाँ से हम इसे निकालेंगे बहुत केयरफुली। बैक पैनल हमारा अलग हो चुका है। अब हमें ये बोर्ड निकालना होगा। ये डिस्प्ले का पत्ता हम हटा देंगे, ये डिस्प्ले जैक, और ये पैनल की होती है आगे की, ये हटा देंगे। इसमें एयरफोन जैक होता है इसमें, और ये होता है इसमें से है, ये पेच लगा हुआ है एक बोर्ड में, इसे भी हम खोल लेंगे। ये बोर्ड को हम डिस्प्ले फोल्डर से क्रोम से बाहर निकाल लेंगे। इसके बाद हम ब्रश से थोड़ा बहुत साफ़ कर लेंगे। इसमें जो है कि डस्ट या फिर ये वाटर वगैरह आ जाता है तो उससे साफ़ कर लेते हैं। अभी हमें एक कैंडल लेनी होगी। मोमबत्ती जो होती है, मोमबत्ती लेंगे, इसे हम एक जगह पे रखेंगे और इसे माचिस से जला लेंगे। मोमबत्ती जलाने के बाद बोर्ड को हमें बस उसी जगह पे आंच लगानी है, वहाँ उसी जगह पे हीट करना है जहाँ से वह हमारा जैक है, चार्जिंग जैक है। ओनली बस इसी जगह से हमें यहाँ हीट लगानी है। इससे ज़्यादा कहीं हमें हीट नहीं लगानी, नहीं तो उसके जो कंपोनेंट होते हैं वो उन पर अगर हीट चली आएगी तो वो हट जाएंगे अपनी जगह से और वर्क नहीं कर पाएंगे। ये इसका जैक निकल गया है। चिमटी से हम जैक हटा देंगे और मोमबत्ती को हटा देंगे। मोमबत्ती बंद कर देंगे, कैंडल। अब यहाँ हमें इसे थोड़ा सा क्लीन करना होगा। सबसे आयरन की हेल्प से हम इस पर सोल्डिंग करेंगे। जो सोल्डिंग है उसे साफ़ करेंगे थोड़ी बहुत। इसके जो ये कनेक्टर के वो होते हैं, 4 पोल होते हैं, ये जो सुराख हैं इसके, इन्हें हमें क्लीन करना होगा। इन पे जो है शोल्डर लगाना होगा। ये जो हमें चारों सुराख हैं ये साफ़ करने हैं बिल्कुल। फूंक मार के भी साफ़ कर सकते हैं हम इसे बिल्कुल, यानी क्लीन होनी चाहिए जो जैक में आराम से बैठ जाए। निकालने का ये न्यू जैक है, इसे जैक में अब हम लगाएंगे। इस पे इस पे हम थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे। पेस्ट लगाने का ये होता है कि सोल्डिंग बहुत अच्छी तरह से होती है। जो हम इसे आयरन से टाँके वगैरह ये जो सोल्डरिंग करेंगे उससे वो बेहतर लगते हैं, तो इससे जो है ड्राई सोल्डिंग नहीं रहती है। हम जैक पर ही पेस्ट लगा लेंगे थोड़ा सा। ये पूरी तरह से प्रॉपर तरीके से हमें बोर्ड के जो सुराख हैं उसमें बिठाना है जैक को, सही से केयरफुली।
ये आयरन हमारा हीट होना चाहिए सही 200 वोल्ट के करीब होनी चाहिए, 200-220 वोल्टेज पे, तो हमारा आयरन बहुत सही करके हीट हो जाता है। ये हमने बैक बैक पे से जैक को हमने चिपका दिया है पीछे से अभी, खाली चिपक जाए, रुक जाए। ये इस पे नीचे हम बोर्ड पे रख लेंगे कहीं भी, जब ये हमारी जगह होगी तो उस पे रख करके हम इसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे बोर्ड को, जो है ना जैक पूरी तरह से बैठ जाए, अपने जो खांचे हैं इसके, जो पोजीशन है इसकी अपनी जगह पोजीशन ले ले। ये माइक इसका बराबर, माइक का ध्यान रखना, माइक हटना नहीं चाहिए। ये तो इसका अलग से जुगाड़ हुआ हुआ है, लेकिन यहाँ हमें शोल्डर, आयरन पे शोल्डर नहीं लगाना बिल्कुल भी, थोड़ा सा भी, क्योंकि यहाँ हम लगा देंगे ज़्यादा शोल्डर हो जाएगा तो जो इसके जो प्रिंट हैं आपस में मिल जाएंगे तो वर्क नहीं करेंगे, यूएसबी भी हमारा काम नहीं करेगा और चार्जिंग में शूटिंग होने के चांसेस रहते हैं, यानी कि अगर इस पर हम ज़्यादा सोल्डिंग कर देंगे तो सारे प्रिंट हमारे एक और एक अलग होने हैं। इसमें हम लगा लेंगे, शोल्डर नहीं लगाना है इसमें बिल्कुल भी, यहाँ पीस्ट लगा कर इसे हीट करना है, यहाँ के टाँके हमें सही करके लगाने हैं। यहाँ पर कुछ भी शोल्डर नहीं लगाना बिल्कुल भी, हमें बस आयरन की हीट से पेस्ट लगाकर बस उन्हें ही क्लीन करना है, सही करके लगाने के, आपस में टाँके मिले हुए तो नहीं है, बिल्कुल कोई सा भी प्रिंट आपस में मिल तो नहीं रहा है, वो सही करके लगाने होते हैं हमें। मेन काम यही होता है जैक का, कि बस यहाँ जो है टाँके जिसके जो प्रिंट हैं बिल्कुल सही करके लग जाए। देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, मैंने क्लीन करके लगा दिए हैं बिल्कुल बहुत सही करके, फिर भी मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा अभी। देखिए बिल्कुल लगा दी है मैंने, ये सोल्डिंग कर दी है इनकी, सारे के सारे प्रिंट ये बिल्कुल सब एक हैं। देखिए जूम करके मैं दिखा रहा हूँ आपको, बिल्कुल कोई भी प्रिंट जो है आप अपनी स्क्रीन को भी जूम करके देख सकते हैं, सारे के सारे प्रिंट अलग अलग हैं, कोई भी आपस में मिला हुआ नहीं है। इससे क्या होता है हमारे जो है किसी भी चीज़ में कोई दिक्कत नहीं, ना यूएसबी कनेक्ट होने में या कंप्यूटर कनेक्ट होने में, सारे के सारे प्रिंट देखिए एक और एक सब के सब अलग हैं, क्लीन है, साफ़ है, बिल्कुल क्लीन जैक लगाया है। तो ऐसे ही आपको लगाना है बिल्कुल, कि कोई भी प्रिंट आपस में मिला हुआ नहीं हो। अब इसे हम ब्रश से हम थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे। इसके बाद हमें ये जो है फोल्डर में फिट करना है, क्रोम में फिट कर देंगे फोल्डर को, इसे जैसे हमने इसे ओपन किया था वैसे ही हमें इसे फिट करना है, क्लोज करना है। ये बोर्ड लगा दिया हमने, सबसे पहले इसका जो है पत्ता लगाना है हमें, कीपैड वाला पत्ता लगा देंगे, कीपैड जो आगे बटन होते हैं उसका पत्ता होता है ये डिस्प्ले का पत्ता होता है, ये डिस्प्ले जैक होता है, ये लगा दिया हमने ये। अब इसका बैक पैनल लगा देंगे हम, कैमरा लेंस होता है, थोड़ा सा धूल वगैरह आ जाती है, इसे साफ़ कर देंगे ब्रश से। बाकी इसे हम बहुत केयरफुली हम इसे पहले आगे से लगाएंगे, पहले पीछे से लगाएंगे, क्योंकि जो पीछे वो होता है इसका एयरफोन जैक, उधर से वो थोड़ा सा बाहर होता है निकला हुआ, पहले उस साइड से, जैक की साइड से हमें नीचे से लगाएंगे, फिर ऊपर की साइड से बाद में हम लगाएंगे। देखो ये फिट नहीं बैठा, पहले से हमें नीचे से लगाना होगा सही करके। ये इसके बटन भी निकल आते हैं बाहर को, ऑन ऑफ जो बटन होते हैं, वॉल्यूम, वो जो बटन होते हैं बाहर आ जाते हैं वो, इधर पहले हमें इधर इसी साइड से लगाना होगा। अच्छा जो पेच रह गया था अंदर का बोर्ड का, हमें वो नहीं लगाया था, वो भी लगा रहे हैं हम। तो फ्रेंड ये हमें बहुत केयरफुली हमें ये मोबाइल को, जैसे हमने ऑन किया था वैसे ही हमें ऐसे फिक्स करना है बिल्कुल। अब ये बैक पैनल हमने इसमें बैठा दिया फोल्डर में, ये लग गया है। चारों तरफ हम देख लेंगे कहीं से उठा हुआ तो नहीं, लोग कहीं से खुला हुआ तो नहीं है मोबाइल, ये हमने लगा दिया है पूरा। अब इसमें हम बैटरी लगा कर चेक करेंगे कि चार्जिंग हमारी आई या नहीं,
चार्जिंग ठीक हुई नहीं। ये डाटा केबल लगा लेंगे हम। देखिए फ्रेंड, हमारा ये जैक सही करके लग गया है और चार्जिंग भी शो कर रहा है। चार्जिंग भी आ गई है हमारे मोबाइल पर। लेकिन दोस्तों, ये ब्लू कलर, वो येलो कलर का जो सिंबल बन के आ रहा है, ये बैटरी जो है ना, ये कंपेटेबल बैटरी होती है, यानी कि मार्केट की चाइना की ली हुई। ये जो मार्केट में ठेले वगैरह पे बिकती है, वहाँ से ली हुई 50-100 रुपये वाली बैटरी होती है ये। हम थोड़ा सा कार्बन साफ़ करके देख लेंगे इसका। ऐसा भी होता है कभी कभी कार्बन से ही हो जाता है, या कंपोनेंट पे थोड़ा बहुत कार्बन होता है, तो इसे हम साफ़ करके देख लेंगे। नहीं तो ये ओरिजिनल बैटरी इतना दिक्कत नहीं करती है। ये जो है लोकल बैटरी में ऐसी दिक्कत आती है। ब्रश से भी हम इसे थोड़ा सा साफ़ कर लेंगे। लगा के दोबारा देखते हैं। चार्जिंग शो हो रही है। तो दोस्तों, ये चार्जिंग हो गया। चार्जिंग जैक हमारा बिल्कुल कम्प्लीटली लग गया है। चार्जिंग शो हो रही है। ये चार्जिंग के 37% भी दिखा रहा है। लेकिन येलो कलर का जो सिंबल आ रहा है, बैटरी इसकी चार्ज हो जाएगी। लेकिन जो है, इसमें बैटरी में प्रॉब्लम है। मैंने देखा है कई मोबाइलों में, इसमें अब मैं इस टाइम आपको शो नहीं करा सकता। आप इंशाल्लाह ऐसा होगा, आपके जो है आपकी सही आएगी। आपकी चार्जिंग में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये बैटरी कंपेटेबल है। दोस्तों, अगर हमारी वीडियो से आपको हेल्प मिली हो, आपको थोड़ी सी नॉलेज मिली हो, तो उसके लिए थैंक्स है। और आप, अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो, तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आगे भी हम आपके लिए न्यू वीडियो लाते रहेंगे, अच्छी से अच्छी आपकी हेल्पफुल वीडियो लाते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।